हेलो, नमस्कार। वेलकम टू हाईटेक इलेक्ट्रॉनिक्स। ये हमारे पास एक आहूजा का 4040S आया है, जिसमें माइनर सर्विसिंग की दिक्कत थी और हमिंग कर रहा था। तो हमिंग के लिए हमने इसका हेड का जो रिकॉर्डिंग हेड का स्विच होता है उसको बदला और हमिंग की समस्या जो थी वो दूर हो गई। कई बार हमें लगता है कि पुराने सेट्स में हमिंग जब आ रही है तो या ऑडियो नहीं भी आ रही है तो हम लोग जो है डायरेक्ट जाके वॉल्यूम कंट्रोल देखते हैं, नहीं तो प्री एम्पलीफायर देखते हैं, जबकि उससे फ़ॉल्ट होती नहीं है। एक्चुअल में फ़ॉल्ट होती है यही रिकॉर्डिंग स्विच की, क्योंकि ये रस्ट की वजह से ख़राब हो जाते हैं। तो सबसे पहले अगर अवेलेबिलिटी है आपके पास रिकॉर्डिंग स्विच की तो रिकॉर्डिंग स्विच बदल दें, नहीं अवेलेबिलिटी है तो आप उसको क्लीन करके स्विच को दोबारा रीसोल्डर करिए, तो आपकी समस्या श्योरली सही हो जाएगी। बाकी आप इसकी साउंड सुनिए।